हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। राम राम सभी को गाइस। तो गाइस आज जा रहे हैं अपने रॉकेट में, कुछ काम है। इसका पीछे का दोनों इंडिकेटर दोनों डलवाना है। देख ही सकते हो गाइस, ये दोनों निकल गए हैं कहीं पे, तो ये दोनों डलवाने जा रहा हूँ। तो चलते हैं गाइस अभी यहाँ से। मैं जा रहा हूँ कामरेज। अभी अंकल की शॉप चालू ही होगी। मैं जा रहा हूँ अंकल की शॉप पे। दोनों इंडिकेटर लेना है। आप लोग को भी दिखाता हूँ गाइस कौन सा लिया है। अंकल की शॉप पे तो आ गया हूँ गाइस। अभी चलते हैं और पूछते हैं। इंडिकेटर जोता है, इंडिकेटर जोता है। अभी अंकल तो शॉप पे नहीं है, लेकिन उसका लड़का है। इसको पूछ के देखते हैं गाइस। इंडिकेटर वो छोटा वाला आता है वो। हाँ यूट्यूब चालू से काम कर। ये तो अच्छे है, इसको ही लेना पड़ेगा। अभी गाइस इसको डलवाते हैं। गैस अभी फिट कर रहे हैं इंडिकेटर। दोनों गिर गए थे, आगे तो दोनों है, पीछे के दोनों नहीं थे इसलिए डलवाए हैं। और पीछे का ब्रेक नहीं लग रहा है, उसका भी दिखाया है, वो भी चेंज कर दिया है गैस। हाँ तो दुकानों भी આવી ગયો। दुकान भी फेमस થઈ જાય હમણાં। બધા અહીંયા જ આવે છે બધું ગાડીનું સામાન લેવા। એક બી સામાન એવું નહીં ગાડીનું, બધું સામાન અહીંયાથી જ લીધું છે। આ પાછળનું ટાયર છે ને બ્લેક કરાવ્યું, એ બી અહીંયા જ કરાવી લે તારા પાસે જ। હા એટલે બધું આ ગાડીનું અહીંયા જ કામ કરાવું। गैस दोनों इंडिकेटर चल रहे हैं अभी। क्या ही लग रहे हैं गैस, कमेंट करके ज़रूर बताना गैस कैसे लग रहे हैं। गैस पीछे का ब्रेक नहीं लग रहा है, उसका वो लाइनर डलवाते हैं गैस। भैया की शॉप है, यहाँ पे आपको जो भी टू व्हील का जो भी सामान चाहिए वो सब मिल जाएगा। सब सामान है यहाँ पे, एक जोश भी है, सब है। और ये बैठा है छोटू, यही मालिक है दुकान का। सभी भैया ठीक कर रहे हैं। दोनों का पीछे कितना पूरा दोनों ख़त्म हो गए थे, इसलिए दोनों पीछे का ब्रेक नहीं लग रहा था गाइस। अभी नया वाला डलवाया है, पूरा ख़त्म हो गया था इसलिए। हल्की हल्की बारिश हो रही है।
मैं वहाँ से इंडिकेटर डलवा के आ गया था और पीछे का ब्रेक नहीं लग रहा था, वो भी पूरा अच्छा करवा लिया है। पूरा ख़राब हो चुका था, उसको नया डलवा लिया है। तो अभी हल्की हल्की बारिश हो रही थी, इसलिए मैंने मोबाइल निकाल लिया था। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर मिले थे कामरेज में। तो अभी ये लगी है अपनी रॉकेट। अभी इसमें थोड़ा सा काम बाकी है, लेकिन वो बाद में करवा लूँगा। तो व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं गाइस। अगले वाले व्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।